हेलो फ्रेंड्स, ये वोल्क्सवैगन पोलो गाड़ी है। इसमें जो प्रॉब्लम है, जैसे अपन ये गाड़ी 60-70 की स्पीड चलाते हैं तो इसमें ऑटोमेटिक जो है मिसिंग करके जो है ईपीएस की लाइट शो कर रही है इसके अंदर। आप देख सकते हैं मिसिंग कर रही गाड़ी अपना। ये अपना मिसिंग है। तो आप देख सकते हैं यहाँ अपना इंजन लाइट और ईपीसी का लाइट शो कर रहा है यहाँ पे। जैसे गाड़ी अपन 50-60 की स्पीड पे लेते तो ये शो करने के बाद जो है अपने को जो है 1 नंबर का इंजेक्टर में फॉल्ट बता रहा है। तो अभी अपन स्कैन भी करके चेक करेंगे इसको, और इसी कंडीशन पे अपन गैरेज पे लेके जाएंगे गाड़ी है। तो फ्रेंड्स, अभी अपन गैरेज पे आ गए। तो अभी अपन इसको स्कैन करके चेक करेंगे क्या फॉल्ट बता रहा है इसमें स्कैनिंग में। और ये जैसे मैं गाड़ी बंद कर दिया, थोड़ी देर के बाद ये लाइट ऑटोमेटिक चली जाती है और मिसिंग भी बंद हो जाता अपना। मगर रनिंग में ये मिसिंग कर रही गाड़ी और ईपीएस की लाइट शो कर रही। तो फ्रेंड्स, अपना स्कैनिंग में आप देख सकते हैं 3 फॉल्ट बता रहा है, क्योंकि अपनी गाड़ी चालू कंडीशन में है। अगर अपन इसको बंद कर दिए तो ये लाइट जो है ऑटोमेटिक चले जाता और बाद में मिसिंग भी नहीं होता गाड़ी। तो अभी अपन इसमें चेक करेंगे क्या फॉल्ट बता रहा। तो डीटीसी रिपोर्ट आप देख सकते हैं, ये सिलेंडर 1 मिसफायर डिटेक्शन 1 नंबर के सिलेंडर में अपना फॉल्ट बता रहा है, जो कि एक्टिव है। हाइट सिलेंडर है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल चेक, डीटीसी मेमोरी बता रहा है। इसका मतलब जो है अपना जो है सिलेंडर 1 नंबर का मिसफायर है। तो अपन सबसे पहले क्या करेंगे, 1 नंबर के सिलेंडर के इंजेक्टर की वायरिंग चेक करेंगे। वायरिंग में अपना पल्स आ रहा है क्या। तो फ्रेंड्स अभी ये मिसिंग कर रही गाड़ी। तो अभी अपन जो है यहाँ से 1 नंबर का इंजेक्टर का वायर यहाँ पे है। अभी इसको निकाल के अपन पल्स चेक करेंगे कि इसमें पल्स आ रहा है क्या। बल्ब से अपन चेक करेंगे और बाद में अपन कॉर्ड चेक करेंगे। ऐसा नहीं, आड़ा तो ये अपना 1 नंबर का इंजेक्टर है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना पल्स नहीं आ रहा है। यहाँ पे पल्स वगैरह कुछ भी नहीं है इसमें। तो अभी अपन ये इंजेक्टर स्पार्क प्लग का चेक करेंगे, कॉर्ड का। हाँ, चालू पे है। अभी अपन ये कॉर्ड चेक करेंगे 1 नंबर का। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं अपना कॉर्ड में करंट आ रही है। आप देख सकते हैं कॉर्ड में करंट आ रहा है अपने। इसका मतलब अपना इंजेक्टर में करंट नहीं आ रहा अपना। तो चेक करेंगे अब। दिख रहा है क्या? चेक करो लो। तो अभी अपन ये गाड़ी बंद कर देंगे। तो अभी कॉर्ड लगा के चेक करेंगे चालू करके। तो फ्रेंड्स, अभी अपन इसको चालू करके चेक करेंगे। आप देख सकते हैं इसका डाटा मैंने क्लियर नहीं किया अभी। तो अभी अपन इसको स्टार्ट करके चेक करेंगे अपना लाइट जाता है क्या।
तो आप देख सकते हैं इसका लाइट चले गए और 60-70 की स्पीड पे और लाइट आता है अगर स्पीड भगा रहे तो गाड़ी। तो चेक करेंगे अपन इसका कॉर्ड में फॉल्ट दिख रहा है, अपन कॉर्ड चेंज करके चेक करेंगे। खाली खाली लो, हाँ तक होता है कि ते पण हाथ लो, हाथ लो छोड़ करवर। वो पूरा लॉक है। हाँ इसको फूक भला अक्षय फूक, और आने कुछ भी मैंने कल बताया ना तेरे को कि इसमें जा। तो फ्रेंड्स ये गाड़ी पे अपन ट्रायल पे आई, तो इसको अपन भगा के भी चेक करें तो ये अपना कोई लाइट वगैरह शो नहीं कर रहा इसके अंदर। और जो अपना 80 के स्पीड पे जो लाइट शो कर रहा था ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया गाड़ी का। तो मैं आपको इसको भगा के भी बता देता हूँ और इसका प्रॉब्लम भी बता देता हूँ मैं आपको, इसका किस में प्रॉब्लम था। तो आप देख सकते हैं अपना लाइट वगैरह कुछ भी नहीं है इसके अंदर। तो ये अपना ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। तो मैं अभी आपको इसका प्रॉब्लम भी बता देता हूँ। दिल रुबा विच हसदी, गुस्सा आता है क्या? तो अपना ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। तो अपना जो प्रॉब्लम था इसमें तो फ्रेंड्स अपना जो प्रॉब्लम था अपन ये वैक्यूम का पाइप भी चेंज करें इसका, क्योंकि पहले अपन इसका वैक्यूम चेक करें तो ये पाइप टूट गया था यहाँ से। तो अपन इसका पाइप भी चेंज कर दिए तो भी अपना ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो अभी अपन इसको कॉर्ड सेट जो आप देख सकते हैं ये 1 नंबर का जो कॉर्ड है ये अपन कॉर्ड चेंज कर दें। यहाँ से आप देख सकते हैं ये लोकल कॉर्ड लगाए थे मैं। तो ये अपना ये प्रॉब्लम कॉर्ड में था, क्योंकि वैक्यूम पाइप डालने के बाद भी अपना ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो ये कॉर्ड डालने के बाद अपना ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। तो अभी अपन इसका कॉर्ड सेट चेंज कर दिए तो ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता। तो फ्रेंड्स ये अपन कॉर्ड सेट चेंज कर दिए है गाड़ी का। तो कॉर्ड सेट चेंज करने के बाद ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। और ये कॉर्ड का सेटिंग आप देख सकते हैं ये D नंबर का है, 1 नंबर में आता, और B का 2 नंबर में, और ये C का 3 नंबर में, और A का 4 नंबर में आता कॉर्ड सेट। तो ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। जो गाड़ी 60-70 की स्पीड में जो है APC की लाइट शो कर रही थी, तो इसका सबसे पहले अपन इसका वैक्यूम चेक करें। वैक्यूम में पता चला कि ये अपना पाइप डैमेज है। तो ये पाइप चेंज करें। पाइप चेंज करने के बाद भी अपना प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो फिर अपन उसका कॉर्ड सेट चेक करें। कॉर्ड सेट दूसरा डालने के बाद ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था। तो अपना नया कॉर्ड सेट ला के इंस्टॉल कर दिए, अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। और अपना जो प्रॉब्लम आ रहा था कि रनिंग में जो है EPC का लाइट आने के बाद 1 नंबर के इंजेक्टर को जो है करेंट नहीं आ रहा था, पल्स नहीं आ रहा था। तो ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। कॉर्ड के वजह से भी ये प्रॉब्लम आ सकता है।